है मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम बनाने जा रहे हैं चाय का मसाला। ये मसाला जो है, मसाला टी आपने देखा होगा इंडिया में बहुत पी जाती है, हमारे यहाँ इसका इतना रिवाज नहीं है। लेकिन ये जो वायरस चल रहा है इस वक्त के हिसाब से ये बेहतरीन चाय है। अगर आप ये मसाला घर में बना के रख लें और चाय जो नॉर्मल बनाएं दूध वाली, उसमें आप ये अपने हिसाब से आधी टीस्पून या क्वार्टर टीस्पून डालें तो ये आपको फ़ायदा भी बहुत देगी। इसके सारे बेनिफिट भी हैं और ये बहुत मज़े की चाय बनेगी, क्योंकि मैं यही चाय, इस तरह की चाय बना के पी जा रही है कफ वगैरह के लिए और कोरोना से भी हिफाजत देती है। तो ये मैंने इसके लिए देखें, ये मैंने 6 बड़ी इलायची ली हैं, तो मैं इनके सिर्फ बीज डालूँगी और इनके छिलके फेंक दूँगी। ये एक बादियान का फूल है, ये 8 से 10 लौंगे हैं और ये 1 टेबल स्पून भर के मैंने काली मिर्चें ली हैं अंदाजे से। और ये दालचीनी के छोटे छोटे टुकड़े थे, थोड़े से, तकरीबन 1 टेबल स्पून के करीब अंदाजे से मैं आपको दिखा रही हूँ, लिए हैं। और 10 से 12 ये वाइट इलायची है छोटी वाली, और 2 टेबल स्पून भर के मैंने ये सौंठ पाउडर लिया है अदरक का, ठीक है। और ये तकरीबन आधी टीस्पून भर के मैंने कलौंजी ली है, क्योंकि आपको पता है इस वक्त कलौंजी के बेनिफिट बहुत हैं। तो ये मैंने लिया, अब मैं इनको पीस के आपको दिखाती हूँ। चाय का मसाला रेडी है और मैंने नॉर्मल दूध में, ऑल पर्स के दूध में आधा दूध आधा पानी मिला के चाय बनने रखी है। पत्ती इसमें कम डलेगी क्योंकि वरना फिर मसाले का टेस्ट ख़त्म हो जाएगा। तो मैं अब आपको दिखाऊं, ये मैंने इतना मसाला लिया है क्योंकि इसमें हर चीज़ है, चाय में डाल दिया है। अब ये मेरी चाय बन के तैयार होगी तो फिर मैं आपको इसकी शक्ल दिखाती हूँ। और इसकी खुशबू इतनी ज़्यादा आ रही है, बहुत मज़े की चाय बनेगी। और आप देख सकते हैं, जब आप पियेंगे तो आपको खुद अंदाज़ा हो जाएगा। तो मैं अभी आपको दिखाती हूँ। मेरी मसाला टी रेडी है। आप इसका कलर और इसका लुक देखें। आप ये देखने में जितनी अच्छी लग रही है, पीने में उससे भी कहीं ज़्यादा मज़ेदार है। इसमें इलायची का, हर चीज़ का तड़का है। और आप इसे घर में बनाएं, इस तरह का मसाला आपके पास, सबके पास होते हैं इस मौसम के लिहाज से, ताकि आप लोग कफ से महफूज रहें, ठंड ना हो, नज़ला ना हो। तो मेरी रेसिपी हाजिर है, तो पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। फिर हाजिर होंगी यूज़फुल टिप्स के साथ। अल्लाह हाफ़िज़।